हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं वेज मोमोज़। काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी लगता है, खाने में बहुत ज़्यादा इजी है बनाना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने ले लिया है 1 कटोरी मैदा, हाफ़ टेबल स्पून नमक, 2 टेबल स्पून ऑयल या घी जो आपको पसंद है, और इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसका हम अच्छा सा डो बना लेंगे। डो बना के इसे हम साइड रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, और जब तक हम अपनी सारी वेजीज़ को कट कर लेंगे और जब तक ये सेट हो जाएगा। तो ये पत्ता गोभी हम इस तरह से ग्रेट कर रहे हैं। आप ग्रेट भी कर सकते हैं और कट भी कर सकते हैं, बारीक कट भी कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो ये फास्ट हो जाता है, इसलिए इस तरह से मैंने सारी वेजीज़ को ग्रेट कर दिया है। और इसको ग्रेट करने के बाद आप इसको किसी भी कपड़े या हाथ से आप इसके अंदर पानी होता है उसे आप निकाल दीजिएगा, क्योंकि जब हम इसे ग्रेट करते हैं तो इसके अंदर एक्स्ट्रा वाटर होते हैं, वो ज़्यादा हो जाते हैं। तो उसे आप कपड़े में रख के निकाल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने गाजर को भी ग्रेट कर दिया है, और मैंने शिमला मिर्च को भी बारीक कट कर दिया था। तो जो भी वेजीज आपको पसंद है आप वो डालें अपने अकॉर्डिंग, जो आपको पसंद है। आप कोई भी वेजीज ऐड कर सकते हैं मोमोज़ के अंदर। तो इस तरह से मैंने इसको भी इसी कटर में इसको इस तरह से एक साइज़ का सारी शिमला मिर्च को भी मैंने कट कर दिया था बारीक इस तरह से। और इसके बाद सबसे पहले हम 1 टेबल स्पून ऑयल लेंगे, ज़्यादा ऑयल नहीं लेना है। जिंजर गार्लिक को बारीक कट करके इसके साथ हम सौटे करेंगे। हल्का सा करना है, ज़्यादा नहीं करना है। और उसके बाद हमने एक प्याज लिया और इसे भी हम हल्का सा सौटे करेंगे। उसके बाद हमने जो गाजर को अभी ग्रेट किया था उसे ऐड करेंगे। इसका पानी हमने निकाल दिया था गाजर का और पत्ता गोभी का। और इसे आप कवर बिल्कुल भी नहीं करिएगा। उसके बाद हम अपनी जो अभी शिमला मिर्च को कट किया इसे ऐड करेंगे, और बस हमें इसे 3 से 4 मिनट के लिए ही सौटे करना है, ज़्यादा नहीं करना है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, हाफ़ टेबल स्पून ब्लैक पेपर, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, और हम फ्लेम को अब बंद कर देंगे। और ये मेरी स्टफिंग तैयार हो चुकी है। और जो मैंने अभी आटा का डो बनाया है, इसको इस तरह से जैसे पूरियों को हम लेते हैं लोई, इस तरह से हमें पूरियों की तरह से बना के इस तरह से छोटी छोटी, और इसमें हम अपनी स्टफिंग रख देंगे। आप इस पर ऑयल भी लगा सकते हैं अगर ये चिपक रहा है। और इस तरह से हम इसमें स्टफिंग रखेंगे, जितना इसके अंदर जा सके उतना आप स्टफिंग डाल दें, और इस तरह से आप इस तरह से फोल्ड करते जाएं, और ये मोमोज़ बनके परफेक्ट तैयार हो जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा इजी है, आप भी इसे बना सकते हैं इस तरह से। तो देखिए किस तरह से हम इसे फोल्ड कर रहे हैं, प्लेट्स की तरह बनाते जाइएगा इस तरह से, और ये मोमोज़ बन के तैयार हो जाएगा। बहुत सारी शेप में बनता है, जो आपको पसंद हो, इजी हो, वो आप बना लें। तो इस तरह से मैंने अपने सारे मोमोज़ बना लिए हैं, और हमने एल्युमिनियम फॉइल को इस तरह से बीच में छन्नी में लगा दिया था, क्योंकि ये अगर डायरेक्ट मैं छन्नी पे रखती तो ये चिपक जाते। तो इस पर हमने ऑयल लगा दिया और उस पर हमने फॉक से होल कर दिया था। इसे अब हम 10 से 15 मिनट के लिए बस कुक कर देंगे, और ये मेरा मोमोज़ बनके तैयार हो जाएगा। इसे अब हम सर्व कर देंगे। मोमोज़ की चटनी की रेसिपी आपको देखनी है तो मेरे चैनल पे है, आप देख सकते हैं। और इस तरह से आप भी वेज मोमोज़ बनाएं, काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। वीडियो रेसिपी मेरी अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फैमिली फ्रेंड को भी शेयर करिए। ऐसी नई नई वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।